हाय एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल गाइस। तो कैसे हैं आप लोग? आई होप कि आप लोग अच्छे होंगे और हम भी मस्त हैं पूरा। और आज डेट है 23 तारीख और आज से रमज़ान स्टार्ट है गाइस। तो आज हम लोग आ गए हैं नदी नहाने। तो आप लोग को दिखाते हैं नदी में कैसा पानी बह रहा है और अभी हम लोग नहाएंगे यहाँ। और बहुत धूप है गाइज, उधर से धूप लग रहा है तो इधर से आप लोग को दिखाते हैं। पीछे मेरा साथ में मेरा दोस्त खुशमा है, देख सकते हैं। अभी हम लोग नहाएंगे, उसके बाद चलेंगे घर, तो आपको ब्लॉग दिखाते हैं। तो गाइस अभी अब चलते हैं नीचे थोड़ा सा, उसके बाद दिखाते हैं आप लोगों को कहाँ नहाएंगे। बहुत अच्छा पानी बह रहा है और यहाँ से नीचे आप लोग देख सकते हैं इधर कैसा है पानी पूरा, दूर तक है वहाँ पूरा। उधर पूरा नहाते हैं हम लोग, बचपन से ही आके इधर से नहाते हैं। कभी कभी टाइम मिलता है तो अब उतना आते नहीं हैं, लेकिन भी आज आ गए हैं तो आप लोग देख सकते हैं। Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. नहीं डूबा ये कभी तो थक क्यों ना, अरे सारा थक क्यों। इसकी माँ का भोला चेहरा। कैसा लगा मेरा मजाक? See the horizon turn us to thousands, and we'll grow in number, fueled by them to see the